तो गाइस हमारे पास आया है होमिंगोस की तरफ से ये वीडियो कार्ड। दोस्तों आज हम इसकी अनबॉक्सिंग और रिव्यू करने वाले, देखते हैं कि इस प्रकार से किसका क्या वीडियो कार्ड है। काफ़ी बड़े यूट्यूबर ने भी परचेज किया, तो तभी तो मैंने इस वीडियो कार्ड को बिल्कुल फ्री के अंदर परचेज किया। दोस्तों मुझे कंपनी की ओर से सेंड किया गया है वीडियो कार्ड, मुझे सिर्फ इसका डिलीवरी चार्ज लगाया और कुछ भी नहीं। दोस्तों इधर मेरा जो 10th क्लास के अंदर मैं टूर करने गया था, उस फोटोज़ के अंदर मैंने इसको शूट करवाया। दोस्तों वीडियो में बना करके उनको सेंड, उसके मतलब वीडियो के अंदर ऑर्डर किया वीडियो कार्ड, तब मैंने उसके अंदर अपलोड कर दिया था ये वीडियो। इधर आप देखते हैं मेरा वीडियो एड्रेस है जो मैं आपको शो नहीं करना चाहता। और आपको बता दूं कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा ये वीडियो कार्ड। दोस्तों अगर आपको भी बाय करना है तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए, जाइए फटाफट से वहाँ से आप इस वीडियो कार्ड को बाय करके दोस्तों बनवा सकते हैं अभी अपनी वीडियो कार्ड के लिए। दोस्तों अगर काफ़ी लोग मुझे बोल रहे थे कि ये वीडियो कार्ड ख़राब तो नहीं होगा, दोस्तों काफ़ी के अंदर आता है ये वीडियो कार्ड, ये भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा। इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी बेहतरीन है। दोस्तों ये होमिंगोस की तरफ से मुझे सेंड किया गया है। इसका प्राइस मुझे लगा है 79 डिलीवरी चार्ज। दोस्तों केवल और केवल वो मुझे बिल्कुल फ्री के अंदर प्रोवाइड है। दोस्तों अगर आप मेरा डिस्क्रिप्शन में कोड दिया गया है, कोड को यूज़ करके आप इसको बाय करेंगे तो आपको बिल्कुल फ्री के अंदर प्रोवाइड किया जाएगा। और आपको यहाँ तक कि आपको इसके अंदर क्या होगा कि आपको डिलीवरी चार्ज पे करना होगा, केवल आपको ये फ्री के। तो दोस्तों अगर आप इस वीडियो कार्ड को बाय करना चाहते हैं तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दो, जाइए फटाफट से वहाँ से बाय कर सकते हो। दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया फटाफट से वीडियो को लाइक कर दे, लाइक करने के बाद चैनल पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल पे क्लिक करता है कि आपको हमारा ऐसे इंटरेस्टिंग और क्वालिटी वीडियो मिलता है। चलो दोस्तों मोबाइल के ले चलता हूँ, ये वीडियो कार्ड किस प्रकार से वर्क करता है, म्यूजिकल की तरह काम करता है। तो जाइए और लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए फटाफट से वीडियो कार्ड को बाय कीजिए। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना प्रोमो कोड भी दिया है, आप प्रोमो कोड को यूज़ करके भी वहाँ से बाय कर सकते हैं, जो कि आपको बिल्कुल फ्री के अंदर मिलने वाला। दोस्तों तो दोस्तों आपको बता दूं कि किस प्रकार से वर्क करता है ये मैजिकल कार्ड है जो मैंने बाय किया है। काफ़ी लोग मुझे बोल रहे थे किस प्रकार से वर्क करता है, वो भी मैंने बताया है। तो चलिए दोस्तों मोबाइल की ले चलता हूँ, आपको बता दूँ किस प्रकार से क्या वर्क करता है। तो क्या जैसा कि हमारे पास ये वीडियो कार्ड इस प्रकार से है, मैंने इसको अनबॉक्सिंग कर लिया है पहले ही कट लगा के। दोस्तों मैंने ब्लर इसलिए किया है कि ताकि आपको मेरा एड्रेस ना दिखे, मैं एड्रेस को प्राइवेट रखना चाहता हूँ। जैसे कि दोस्तों इसके अंदर से मुझे इस प्रकार से वीडियो कार्ड मिला है। तो इस प्रकार से मिलने के बाद क्या करना है इसका आपको बताता हूँ कि आपको अपने मोबाइल के अंदर होमिंगोस की तरफ से एक ऐप है होमिंगोस मैजिक वीडियो, इसको तो डाउनलोड कर लेना है। मैंने अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लिया है। फिर जैसे मैं इसके ऊपर लेके आता हूँ तो इसको आपको जो स्कैन और वीडियो इसके ऊपर क्लिक करके आप जैसे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर जैसे कि मेरा वीडियो स्टार्ट हो चुका है। जैसे मैं इस वीडियो कार्ड को साइड में करता हूँ, दाएँ बाएँ इसके अंदर हाथ बीच कैमरे के बीच में अगर हाथ देता हूँ तो ये वीडियो बंद हो जाता है। फिर जैसे कि इसको फिर से फोकस करेगा अपने आप, फिर से वीडियो कार्ड चलने लगेगा। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ किस प्रकार से म्यूजिक ऐड किया है। मैं देखा तेरी फोटो 100 बार कुड़े, मैं देखा। तो गाइस अगर आपको कैसा लगा मुझे वीडियो कार्ड कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों आपको बता दूं अगर लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए फटाफट से, आप इस वीडियो कार्ड को बाय करना चाहते हैं तो बाय कर सकते हैं। तो मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, फटाफट से आप जाइए वहाँ से बाय कर सकते हैं। चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतने मिलते हैं एक और इस इंटरेस्टिंग और क्वालिटी वीडियो के साथ।